मुंबई भाजप अध्यक्ष आमदार ॲडव्होकेट आशिष शेलार यांचा नागरी सत्कार करण्यात आला जिमखाना येथे मेघाश्रय एन जी ओ अध्यक्ष सीमा सिंह यांनी संविधान व गणेश मूर्ती देऊन सत्कार केला भारतीय जनता पक्षाचे मुंबई अध्यक्ष वांद्रे पश्चिम विधानसभा आमदार ॲडव्होकेट आशिष शेलार यांना देशाच्या महामहिम राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू यांच्या हस्ते उत्कृष्ट संसदपटू पुरस्कार मिळाल्याबद्दल मेघाश्रय एन जी ओ अध्यक्ष सीमा सिंह यांच्या वतीने खारजिमखाणा येथे नागरी सत्कार करण्यात आला यावेळी आमदार ॲडव्होकेट आशिष शेलार यांनी म्हणाल सीमा सिंह सी यांच्या मेघाश्र एन मृत्युंजय सिंह राहुल कनाल यांनी उत्कृष्ट संसदपटू पुरस्कार मिळाल्यानंतरचा माझ्या पहिल्या नागरी सत्कार केला असून हा माझ्या बहिणीने भावाला दिलेल्या कौतुकाची थाप आहे सत्कार समारंभावेळी आमदार ॲडव्होकेट आशिष शेलार यांनी सीमा सिंह सी यांच्या कामाचं कौतुक का केल्यामुळं त्यांच्या डोळ्यात आनंदाचा अश्रू पाहायला मिळाले पाहुयात काय म्हणाले उत्कृष्ट संसदपटू पुरस्कार आमदार ॲडव्होकेट आशिष शेलार व अध्यक्ष महाराष्ट्र विधिमंडळाच्या वतीने दोन हजार एकोणीस वीस सालचा उत्कृष्ट संसदपटू हा पुरस्कार माननीय महामहिम राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मूजी यांच्या हस्ते मिळाला स्वाभाविकच आहे मुंबई आणि विशेषतः माझ्या मतदारसंघातील सामान्य माणसाचा आवाज महाराष्ट्राच्या विधानसभेमध्ये त्या ठिकाणी मांडण्याची संधी विविध आयुधं वापरून मी करू शकलो याचं कारण या नागरिकांनी माझ्या बाजूने केलेलं आपला आशीर्वाद आणि मतदान या रूपाने मी त्या विधानसभेपर्यंत पोहोचू शकलो आणि आज या ठिकाणी मेघाश्रय नावाच्या संस्थेच्या वतीने माननीय सीमा सिंगजी राहुल कनालजी आणि मिस्टर सिंग या सगळ्यांनी मिळून खार जिमखाना इथे आमच्या विभागातील नागरिकांच्या वतीने हा पुरस्कार मिळाला म्हणून त्याबद्दलच्या अभिनंदनाचा कार्यक्रम समारोह केला आणि स्वाभाविकता जनतेशी मतदारांशी त्यांच्यासाठी आतापर्यंत काय करू शकलो आणि काय करणार आहे या विषयाचा संवाद मी केला आणि त्यातून एक सकारात्मक ऊर्जा पुन्हा एकदा मुंबईसाठी आणि मतदारसंघासाठी काम करण्याची ती मिळते आणि ती मिळाली याबद्दल मी आयोजकांचं मनापासून धन्यवाद ज्या पद्धतीने अशा सत्कार करतात खर तर घरी गेल्यावर आईने बहिणीने भावाने सत्कार करावा आणि बाहेर तू दिवसभर काय करतोस तो चांगलं काम करतोय याची प्रशंसा करावी तसंच बहीण म्हणून सीमा सिंगजी आणि त्यांच्या संस्थेने केलेला संस्कार हा मला पारिवारिक ऊर्जा देणारा आहे आणि म्हणून त्यात जास्त आणखी पाठीवर ताप मारले तेव्हा हे नातं प्रत्येक नातं हे निसर्गाने निर्माण केलेलं असत आणि काही नातं निसर्ग निर्माण करत आज निसर्गाने निर्माण केलेलं नातं आहे त्या स्वतः अतिशय उत्तम सामाजिक काम करतात सीमाजी त्या सगळ्यासाठी प्रचंड परिश्रम करतात आणि त्यामुळे एखाद कार्य पूर्ण करण्यासाठी लागणारा वेळ त्यासाठी लागणारे परिश्रम यांची त्यांना कल्पना आहे आणि म्हणून ज्या वेळेला इतक्या कामांमध्ये स्वतःला मी दिल्यानंतर त्याची जेव्हा मी जंत्री मांडली आणि या सगळ्यानंतर मला थाप सीमाजी सारख्या कोणीतरी बहिणीने दिली त्याच्यानंतर आपण किती परिश्रम करतो याच्याबद्दलच्या त्यांच्या भावना या संवेदनशील रुपाने डोळ्यातून त्यांच्या आल्या असतील मला वाटतं तो मला आशीर्वादच आहे ज्या वेळेला पुरस्कारासाठी जाहीर झालं आणि प्रत्यक्ष पुरस्कार स्वीकारताना काय मनात भावना मना एकच होती की आपला रस्ता बरोबर आहे ना आपण काम करतोय योग्य आहे ना आणि आपल्या कामाला लोकांनी आपलं समजलंय ना या तिन्हीचं उत्तर हो असं मिळालं एवढीच होती शिस्वाच्या निमित्ताने महाराष्ट्राच्या सर्वांना खूप शुभेच्छा नियम आणि आनंद दोन्ही एकत्र साजरा कराय मोमेंटो आशीष जी को आज हम लोगों ने जो उनको पुरस्कार मिला द्रौपदी मुर्मू जी के हाथों से ये हम सब मुंबईकर के लिए गर्व की बात है और ये उनका जो कार्य है हम लोग सब हमेशा वो सहयोग में आए हैं और ये हम लोग को लगता है ये पुरस्कार जो है वो हम लोगों के लिए भी है जैसा उन्होंने भी बोला और अगर हम लोगों को ऐसा लीडर मिलेंगे और हम लोग उनके सहयोग में हमेशा आगे आएंगे बिकॉज हम लोगों को एक ऐसा लीडर चाहिए जो हम लोगों को एक सुरक्षा एक डेवलप सिटी दे सके और बॉम्बे का आप लोग सब जानते हो बांद्रा जो है वन ऑफ द बेस्ट प्लेस जहाँ पे सब लोग आना चाहते हैं और सब लोग और इन सब के पीछे मैं समझती हूँ कि आशीष जी का विजन बहुत ये है आ, उनका सोच जो है और उन्होंने जो विकास के लिए जो कार्य किया है वो बहुत ही सराहनीय है और हम लोग का सहयोग उनके साथ है और मैं चाहती हूँ कि ऐसे लीडर हमारे देश को और मिले ताकि हमारे देश की उन्नति हो आ, आपके जो कार्य किए हैं उस कार्य की सराहना खुद आशीष जी ऐसा लगता है जब खुद जो आपके एम एल ए है वो आपके जो संसद को है उन्होंने आपके कामों की सराह बिल्कुल देखिए जैसा आपने देखा अभी प्रोग्राम के दौरान हम लोगों ने अपने को एक एमएलए और एक वोटर के रूप में नहीं देखते हैं हम अपने आप को एक परिवार के रूप में देखते हैं और जब आप एक परिवार बन जाते हो तो एक दूसरे के लिए हमेशा आगे आते हैं वो एक एमएलए हैं और हम लोगों ने उनको चुनकर अपने नेतृत्व के लिए बनाया है और जब सराहना आपको हर लोगों को लगता है कि जो हम कार्य कर रहे हैं उसको सराहना मिले और ख़ास करके जब आशीष जी जैसे और हमारे जो आप दोस्त देख रहे हैं हमारे परिवार है उनके तरफ से सराहना मिलता है तो कहीं ना कहीं बहुत बल मिलता है आपको अपने कार्य के लिए लगता है कि हम सही मार्ग पे चल रहे हैं और सही कार्य कर रहे हैं और बस इस तरह की सराहना आपको ताकत देती है नई ऊर्जा देती है ताकि आप और अच्छे कार्य कर सकें आपके आपको में आंसू देखे गए थे जब आप आशीष जी ने कहा कि मेरी बहन एक पीठ थप थप है उस तो समय आपको में आंसू बिल्कुल एक इमोशनल मोमेंट होता है देखिए हम लोग आ, ब्लड से हम लोग भाई बहन नहीं है बट जब आपको ऐसे भाई मिलते हैं जब आप कार्य करते हैं और जब सामाजिक कार्य भी एक ऐसा बहुत ही सुविधा वाला कार्य नहीं आजकल एक कॉम्पिटिटिव युग है यू नो लाइक जब आप अच्छे काम भी करते हैं तो आपको बहुत सारी बाधाएं आती है और जब आप जितनी बड़ी जिम्मेवारियाँ आपके ऊपर आती है तब आप उस दर्द को उस भावना को आप समझ सकते हैं जब आशीष जी जैसे बड़े नेता आपको बोलती कि मेरी बहन ने थपथपाया तो मुझे कहीं ना कहीं हम लोग इमोशनल हो जाते हैं और हम लोगों का सहयोग उनको ताकत देता है तो अच्छे कार्य करने वाले को हम लोगों को सहयोग देना चाहिए और बस एक परिवार की तरह पूरा देश जब अगर एक परिवार की तरह बन जाए और एकजुट होकर सब लोग रहे तो हमारा देश हमारा राष्ट्र कहाँ से कहा पहुंच जाएगा काफी मतदार यहाँ के जो स्थानीय आपसे जुड़े हुए आपकी संस्था के साथ काम करते हैं उनके लिए क्या संदेश देना चाहेंगे कि ऐसे एमएलए आपको मिले हैं उनके माध्यम से अच्छा काम हो रहा है बिल्कुल देखिए जनता जो है वो सब जानती है ये हम लोग जानते हैं हमारे बोलने से कि वो अच्छा कार्य उनका कार्य दिखता है उनका विजन दिखता है हम लोगों को हम लोग किसी को इन्फ्लुएंस झूठा बोलते हैं ना फेक प्रोमिस करके हम किसी नेता को नहीं चुन सकते आज की जनता बहुत होशियार है बहुत पढ़े लिखे लोग हैं और बिल्कुल जब मैं अच्छा काम करती हूँ तो लोगों का विश्वास मेरे पे बनता है लोग मेरे पे विश्वास करते हैं और वो विश्वास प्राप्त करने के लिए कई वर्ष लग जाते हैं कई जन्म लग जाते हैं लोगों का विश्वास प्राप्त करने के लिए तो बिल्कुल मैं अपने माध्यम से मैं जी को बहुत नजदीक से देखती हूँ और वो इतने व्यस्त होते हुए भी किसी का भी कार्य हो सिर्फ मेरा नहीं मैं बोल रही हूँ मुझे लगता है हर लोगों को सहयोग का जब भी जरूरत पड़ा है तो वो आगे बढ़े हैं और ऐसे नेता जरूर चुनकर आने चाहिए ताकि हमारा राष्ट्र हमारा देश मजबूत बने और एक अच्छे ने, ने, नेतृत्व में हम लोग आगे बढ़ सके आपने जब उनका सम्मान किया दो चीजें उनकी थी संविधान और वरिष्ठ की मूर्ति क्या दोनों का देखिए संविधान तो हम लोग सबके लिए पूजनीय है संविधान है तो हम भारतीय हैं और हम सब भारतीयों के लिए संविधान कितना मायने रखता है कितना हम लोगों के लिए वो सब कुछ है तो एक नेता के तौर पे अगर वो संविधान में रहते हुए नेतृत्व करेंगे तो हमारा देश बिल्कुल विश्व का नंबर वन देश बनेगा और कल गणपति बप्पा आ रहे हैं हम सब महाराष्ट्र के लिए हम सब देशवासियों के लिए बहुत ही शुभ घड़ी है तो ये एक नई शुरुआत है नई ये ये है जैसे उनको आज अवार्ड मिला और आने वाले इलेक्शन में उनको नई शक्ति और ऊर्जा मिले और ये गणपति मैंने इसलिए उनको भेंट की और संविधान में वो रह कर कार्य करें ये हमारा इसके पीछे मेरा विचार था उनको संविधान और गणपति देने का उन्होंने दो बात यहाँ पे काफी एक तो हेल्थ के बारे में और स्पोर्ट्स के बारे में कि आने वाले समय में यहाँ से काफी बड़ा स्पोर्ट्स के लिए एक मैदान मिलने वाला है कैंसर जैसे हॉस्पिटल्स मिलने वाले हैं मतलब आने वाले समय यहाँ से कुछ ओलंपिक के लिए भी यहाँ से लड़के जा सकते हैं उसके बारे में क्या कहेंगे बिल्कुल आपने जैसा देखा जो हेल्थ सेक्टर है कैंसर आज आप देख रहे हैं बहुत लोग कैंसर से जूझते हैं और सबसे ज़्यादा क्या होता है मैं भी कैंसर सर्विकल कैंसर के ऊपर काम करती हूँ और देश के कोने कोने से लोग आते हैं और लोगों को यहाँ रहने का मतलब इलाज तो छोड़ दीजिए महीनों लग जाते हैं उनको डॉक्टर का अपॉइंटमेंट मिलने में और उनका इलाज करने में अगर हर इलाके में अगर कैंसर का सेंटर होगा तो कितनी सुविधा हो जाएगी जो बीमारी जो बिना इलाज के लोग मर रहे हैं अगर समय पर उनका इलाज होगा तो इस बीमारी से बच सकते हैं तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि है मैं मानती हूँ कि बैंड्रा में एक कैंसर सेंटर बनने जा रहा है जहाँ पे लोग जल्द से जल्द अपना इलाज करा पाएंगे और खेल खेल आज का बहुत ही महत्वपूर्ण ये है पहले लोग बोलते थे कि पढ़ाई लिखाई करो डॉक्टर इंजीनियर बनो बट आज के दिन में हर माता पिता हर पेरेंट्स स्पोर्ट्स के वैल्यू समझ गए हैं उनको मालूम है कि नॉट ओनली आजकल पढ़ाई लिखाई करो स्पोर्ट्स में भी आप देख रहे हैं कि सचिन तेंदुलकर और विराट कोहली जैसे लोग हैं बाकी भी स्पोर्ट्स क्रिकेट ओलंपिक में जाने के लिए कई आप आपने देखा भी कि बेटियों ने कितना मेडल लेकर आई हैं तो ये हम लोग के लिए गर्व की बात है और जब उनको सुविधा दिया जाएगा तो इसमें कोई शक नहीं है कि हमारी बेटियां बेटे ये मेडल लेकर आएंगे ओलंपिक के लिए तैयार होंगे कल से गणेश उत्सव की शुरुआत हुई तो क्या भाण्रा के लिए और मुंबई या महाराष्ट्र के लिए क्या सुनिए मैं यही बोलूंगी कि हम लोग पूरे साल गणपति का इंतजार करते हैं गणपति एक ऐसा त्यौहार है हम महाराष्ट्र महाराष्ट्र वालों के लिए हम सबों के लिए कि उत्साह के साथ उमंग के साथ मनाते हैं बस यही कहेंगे कि गणपति बप्पा हम सब बेटियों के लिए एक सुरक्षा का ढाल बनकर आए जो हमारे देश में भी बेटियों के साथ हो रहा है ये घटना ना हो ये प्रार्थना हम करते हैं और हम सब मिलकर बड़े उमंग और उत्साह से ये त्यौहार मनाएंगे और गणपति बप्पा